गाइस आज हमारा फिर से एक यूट्यूब चैनल पर न्यू ब्लॉग आने वाला है अखिल शुक्ला लाइफ स्टाइल पर, जो कि एक हमारा है कैमरा रिपेयरिंग के ऊपर। आज हम लोग जा रहे हैं इटावा टू कानपुर कैमरा रिपेयर कराने। चलिए फिर ब्लॉग को स्टार्ट करते। सर्दी तो बहुत हो रही है, आपको दिखाते आगे का। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं घोड़ा चाय पे। ये है विपिन, ये है ऋतिक, बिस्किट खा रहे हैं। ये रही घोड़ा चाय। अब हम लोग आ चुके हैं इटावा स्टेशन, चलते हैं अंदर को। ये है ऋतिक भाई। तो ठंड बहुत हो रही है, ठंड बहुत है। फाइनली पहुंच गया हूँ। हम तो पूरे भूत बने हैं, देख लो कर रहे हैं। ट्रेन अभी आने वाली है। क्या कर रहे हो अखिल भाई? ये टोपा निकाल रहे हैं। ठंड ज़्यादा है क्या? ठंड तो है ही, 3 बार हमने नीचे कर ली। इस साल का साल इधर देख के आए तो कर दो। हेलो, हाथ देख लो, देख कैसे हो गया। ये फौजी वाले गेटअप में आ चुके हैं। जय हिंद। जय हिंद। वंदे मातरम। वंदे। ये तुम्हारे होंठ गुलाबी होने का राज क्या है, ये बताइए पहले। हमें बचपन में पुच्ची बहुत लाई लोगों ने बराबर से लाई, नफा पेड़ लाई, पुच्ची जासो लाई, जैसो गुलाबी आता है रे वो पुच्ची लाई हमने बहुत। तो गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं कानपुर। आप देख सकते हैं कानपुर सेंटर। कूदिए नहीं। कूद को दे हम तो नहीं कूदे। चाय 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 चाय। तो भैया लोग हम लोग कानपुर पहुंच चुके हैं। अब हम जाएंगे परेड मार्केट, जहाँ पे अपना कैमरा सही कराना है। अजय कैमरा रिपेयरिंग शॉप। तो कैमरा रिपेयरिंग शॉप आपको हम दिखाएंगे। कानपुर में बेस्ट कैमरा रिपेयरिंग कहाँ पे होती है। कानपुर की बेस्ट दुकान है अजय कैमरा रिपेयरिंग। चलिए चलते हैं। हम देख सकते हैं आप सर्दी में मेरा मुंह बंद। अब हम लोग जा रहे हैं परेड मार्केट के लिए। उधर से जाएंगे अजय कैमरा रिपेयरिंग। परेड मार्केट देख रहे हैं आप लोग, ट्रैक्टर पे आगे हुए चल रहे हैं। लेफ्ट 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 लेफ्ट। पहुंच चुके हैं अजय कैमरा रिपेयरिंग शॉप के पास। तो चलिए दिखाते हैं आप सभी लोगों को अजय कैमरा। थोड़ा मदरबोर्ड में दिक्कत आ गई है, इसलिए उन्होंने 4 दिन बाद बोला है। फिर से आना पड़ेगा हमको कानपुर। तब तक के लिए हम लोग चल रहे हैं जेड स्क्वायर। आपको दिखाते हैं जेड स्क्वायर में क्या होता है। क्या है
इसमें पावर गई। इधर पहले दिखाओ, एक मिनट पूछेंगे हम तुम्हें। कहाँ जा रहे हो भैया? भैया आए तो बहुत दूर से। चश्मा है, चिप है और इसमें कुछ पेपर वर्क DVD है। भैया कैमरा अंदर हिलाओ नहीं है। उनका फोटो तो बहुत वही तो बात है भाई, अंदर हिलाओ नहीं होता है ना कैमरा। फोन पे कैसे करते हैं? तो भैया वो तो ठीक है, कैमरा अंदर हिलाओ नहीं है। जी बहुत दूर से आए, घूम आए हम बताओ भाई, तो एक कैमरा ही लेके आए थे सही भैया, करा। कहीं से भी आए हो वो बात आपकी सही, लेकिन कैमरा हिलाओ नहीं है ना भाई। तो इससे अच्छी तो अगर हमें शूट ही करना होगा तो इससे अच्छी तो इससे हो गई ना। हाँ तो उससे, लेकिन ये अंदर हिलाओ नहीं है ना। हाँ तो वो पड़ रही है। कुछ 10-20-50 लेके उस पर पकड़ा दो फिर, ले जाओ, लेकिन फ़ोटो फिर भी नहीं खींच सकते हो। अरे तो फिर का, तो फिर कैमरा भी अलाउ नहीं है तो फ़ोन से ही करना पड़ रहा है जो कुछ। सारे लोग सेल्फी लेते हैं, अब मालूम नहीं क्या है इनमें। शुक्ला जी जो ढाबे पे है, मॉल में नहीं है। भैया चम्मच है क्या? भैया चम्मच है क्या? स्टेशन पहुंच चुके हैं, हमारी ट्रेन है 5:35 की, तो अब ब्लॉग इधर ही समाप्त